साथियों, आज चर्चा करते हैं लोक कवि ईसुरी। ईसुरी की फागें माटी की गंध से सुबासित, कृत्रिमता से कोसों दूर, नित नए तेवर लिए मानव स्वभाव की परत दर परत खोलती हुई लोक जीवन की सशक्त अभिव्यक्ति है। इन फागों को गागा कर लोग मस्ती में झूमते हुए ऐसा दिव्य प्रकाश फैलाते हैं कि अभिजात्य साहित्य के 100 सूर्य इन फागों के सामने फीके पड़ जाते हैं। बसंत व होली का त्यौहार इन फागों के बिना अधूरा है। लोक कवि ईसुरी प्रेम के सच्चे साधक, सौंदर्य के कुशल पारखी और बुंदेली माटी के सपूत, जिन्होंने रूप सौंदर्य से लेकर ऐन्द्रिक उत्तेजना के दृश्य, वैचारिक सत्यता, जनजीवन के आदर्श, विश्वास एवं कलाओं का अद्भुत चित्रण अपनी फागों में किया है। ईसुरी की फागों में ऐसी उदात्त क्षमता व शक्ति है कि ये फागें लोकप्रिय होकर लोक द्वारा अपनाई जाकर लोक मुख में आज भी अजर अमर हैं। ऐसे दैवीय प्रतिभा संपन्न लोक कवि ईसुरी की फागें जिसने भी सुनी, सभी के मन में उनके जीवन को जानने की जिज्ञासा जागृत हुई। लोक कवि ईसुरी कौन थे? इनके जन्म मरण की तिथियां क्या हैं? कई प्रश्नों के जवाब हमारे पितृपुरुषों ने खोजे। ईसुरी पर केंद्रित 2 उपन्यास अब तक प्रकाशित हो चुके हैं। एक श्री अंबिका प्रसाद दिव्य जी का उपन्यास तपस्वी और दूसरा कही ईसुरी फाग मैत्रेयी पुष्पा जी द्वारा लिखा जा चुका है। और डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के पूर्व विभागाध्यक्ष डॉक्टर कांति कुमार जैन जी ने तो ईसुरी के नाम से हिंदी विभाग की अद्भुत पत्रिका निकाली। भारत ही नहीं, अखिल विश्व में इस पत्रिका की चर्चा होती रही। ईसुरी को अमर करने के कई प्रयास किए गए। ईसुरी अमर हुए या नहीं कह नहीं सकते, परंतु ईसुरी पत्रिका निकालकर डॉक्टर कांति कुमार जैन जी, अंबिका प्रसाद दिव्य जी, मैत्रेयी पुष्पा जी अवश्य अमर हो गए हैं। उनकी ख्याति आज संपूर्ण विश्व में है। ईसुरी लोक कवि रहे हैं, मनमौजी और रसिक प्रवृत्ति के रहे, कम पढ़े लिखे पर जीवन के अनुभवों के धनी। उनकी सरस्वती वंदना देखिए। मोरी खबर शारदा लइयो, कंठ बिराजी रहियो, मैं अपड़ा अक्षर ना जानो, भूली कड़ी मिलइयो, सेवा करो शारदा तोरी, बुद्धि बढ़ा दे मोरी, कंठ बैठ के काव्य बढ़ा दे, आप कृपा कर हेरी, मोरी खबर शारदा लइयो, कंठ बिराजी रहियो। राम और कृष्ण की फागें ईसुरी के फाग संग्रहों में भरी पड़ी हैं। मनते भजन काय नहीं रामे, आए आखिरी कामे, लेबो राम नाम है सच्चा, लगे न दुख को दच्चा, भज मन राम सिया भगवाने, संग कछु नहीं जाने, धन संपत सब माल खजाने, रजे यही ठिकाने, भाई बंद सब कुटुंब कबीला, जे स्वार्थ ही जाने, भजमन राम सिया भगवाने, कहड़ा कैसो छोर ईसुरी, हंसा हुए रमाने, रसना काय न राम रस पीती, रसना राम नाम कह जोरी। जैसी तमाम फागें राम के प्रति आस्था व भक्ति की गवाही देती हैं। रामचरितमानस के प्रति ईसुरी के मन में अपार श्रद्धा थी। वो कहते हैं, रामे लय रागनी, रावण राम मोह से बाँचे, अभिमानी जे साँचे, रोए लक्ष्मण खां रघुराई, विपत कटाउत भाई, जिनसे लंक विभीषण पाई, धन्य धन्य रघुराई। इसके अलावा ईसुरी ने प्रकृति परक फागें भी लिखी हैं। शीतल ये नाम नीम की छैया, घामों व्यापत नैया, धरती नो जे छू छू जावे, हैं लो लोई उरैया, ऐसो ही हरो बनो रहे ईश्वर, हमरे जियत गुसैया। इस तरह से चाहे शारीरिक रोग हो, चाहे सामाजिक समस्या, ईसुरी का चिंतन चहुँ ओर गया है। वो कहते हैं, हो गो फुनगुनिया से फोरा, पहले हतो ददोरा,
गदिया तरह हथेली सूजी सूझ गए सब पोरा, एंगर बैठ लेओ कछु काने, काम जन्म भर राने, ई धंधे के बीच ईसुरी, करत करत मर जाने। बहुत सारी बातें ईसुरी ने अपनी भागों के माध्यम से लोक जीवन में ज्ञान की बातों से उनका भाग साहित्य भरा पड़ा है। एंगर बैठ लो कछु काने, इसमें इस भाग का कछु शब्द सब कुछ चुपके से कह देता है। बिहारी के दोहों की तरह ईश्वरी की भागें देखत में छोटी लगें, घाव करें गंभीर को चरितार्थ करती हैं। गांव में आई आपदा पर ईश्वरी की भागें देखिए, पर गए इन सालन में ओरे, कहूँ बहुत कहूँ थोरे, आगे सुनत परत ते दिन के, अब दिन रात चबोरे, कोनो ठीक कायदा ना रहे, घरे विधाता तोरे। कोनो ठीक कायदा नहीं रहे, घरे विधाता तोरे। तो इस तरह से वो कहते हैं कि ईश्वर के यहाँ भी न्याय नहीं है। जीवन की क्षणभंगुरता को व्यक्त करती उनकी अध्यात्म परक भाग देखिए। बखरी रहमत है भारे की, दही पिया प्यारे की, कच्ची भीत उठी माटी की, छाई फूस चारे की, नई किवार किवरियाँ एको, ओई में 10 द्वारे की, ईश्वर चाहे निकारो जिदना, हमें कौन बारे की। तो इस तरह से आध्यात्मिक और दार्शनिक पुट देते हुए ईश्वरी ने बहुत सारी भागें गाई हैं। ईश्वरी आंसू कवि थे। उनके सामने जो भी वस्तु, घटना, प्रसंग या मनोभाव आया, उन्होंने उसे काव्य में व्यक्त किया। अनुभव और संवेदनशीलता की दृष्टि से असाधारण सर्जना प्रतिभा संपन्न ईश्वरी रहे हैं। तो इस तरह से आज हमने लोक कवि ईश्वरी पर चर्चा की। धन्यवाद। जय बुंदेलखंड, जय बुंदेली।